फायर है मैं, पुष्पराज, मैं झुकेगा नहीं। चप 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 पुष्पराज, पुष्पराज, मैं झुकेगा नहीं। एक टाइम पे एक गोली चलाओगे, मैं एक टाइम पे 60 कुल्हाड़ी चलाऊंगा। किसके ज्यादा टुकड़े होंगे सोच लो। ये मेरे बाप का खून है जो मेरी रगों में दौड़ रहा है। इसको मुझसे कोई जुदा नहीं कर सकता है सर। ये खून ही है मेरा ब्रांड।